नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ब्रिजेंद्र मौर्य। आप देख रहे हैं मेडिसिन माइक। हमारे यहाँ एक छोटी सी कहावत है, झगड़े का जड़ खांसी, रोग का जड़ खांसी। अगर कभी भी आपको खांसी हो तो खांसी को तुरंत रोकें। खांसी एक बीमारी नहीं है, बीमारियों का लक्षण है। खांसी की वजह से आरटीआई इन्फेक्शन, गले में और फेफड़ों में इन्फेक्शन हो सकता है, उसी का एक लक्षण मात्र है। तो आज हम आपके लिए लाए हैं सिर्फ 5 रुपए में 16 जड़ी बूटियां, 8 ml का एक ऐसा आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो आपके खांसी को झट से करेगा आराम। इस खांसी के सिरप में खास बात है, इसे आप एक दिन में 3 से 4 बार प्रयोग कर सकते हैं और खांसी को आप कहेंगे टाटा बाय बाय। खांसी बहुत खराब होता है, गले में खुजलाहट होता है, इरिटेशन महसूस होता है, अंदर से सीने में दर्द होता है, जकड़न महसूस होता है, बलगम भी बन जाता है, कभी कोई सूखी खांसी भी आती है। तो खांसी की हर एक परेशानियों से मुक्ति के लिए प्रयोग करें झंडू कफ सिरप। इसके अंदर 16 प्रकार की जड़ी बूटियां हैं, जैसे शहद, अदरक, पिपली, तुलसी, मुलेठी, दारू हल्दी, सौंठ, काली मिर्च, लौंग, बनफसा, हरिद्रा, मेंथॉल, कैम्फोर, नौसादर और कुछ प्रिजर्वेटिव्स मिले हैं इसमें। ये आपके खांसी को इंस्टेंट रिलीफ देता है। आयुर्वेदिक होने के साथ साथ इसके अंदर कोई भी अल्कोहल नहीं है, किसी भी प्रकार के लत नहीं लगती है इसे प्रयोग करने से। टोटल आयुर्वेदिक है, आप छोटे से बड़े बुजुर्ग सभी को प्रयोग करवा सकते हैं और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। जैसे डाबर, बैद्यनाथ की कंपनी बहुत ही फेमस मशहूर है, वैसे ही झंडू कंपनी, जिसका झंडू बाम, झंडू च्यवनप्राश बहुत ही पॉपुलर है, तो उसी कंपनी का है झंडू कफ सिरप। ये है झंडू कफ सिरप, 8 ml, सिर्फ 5 रुपए में। 5 रुपए की मैगी 2 मिनट में बनता है। 5 रुपए का 8 ml झंडू कफ सिरप सिर्फ 2 सेकंड में आप पी के खांसी से मुक्ति पा सकते हैं।